एक शांत जंगल में मिट्ठू नाम की नन्ही चिड़िया रहती थी। उसने मेहनत से घोंसला बनाया और 3 अंडे दिए। हर दिन वो दाना लाने जाती, लेकिन एक दिन जब लौटी तो घोंसला खाली था। एक सांप अंडे खा गया था। मिट्ठू टूट गई, लेकिन हारी नहीं। फिर उसने ऊंचाई पर और मजबूत घोंसला बनाया। इस बार वो सतर्क थी, साथियों को पास रखती थी। एक दिन सांप फिर लौटा, लेकिन मिट्ठू ने आवाज लगाई और दर्जनों चिड़ियां आकर सांप को भगा देती हैं। अब मिट्ठू अपने अंडों के साथ सुरक्षित है। आंखों में डर नहीं, हिम्मत है। सीख जो दर्द से नहीं डरता, वही असली ताकतवर होता है।